आज वैलेंटाइन डे है और हम वैसे में अ, पाश को याद करना चाहते हैं। उनकी कविता को पढ़ करके। उनकी कविता है, अब मैं विदा लेता हूँ। बड़ा लाजवाब है ये समझना कि किसी ने कहा है कि जो आदमी प्यार नहीं कर सकता वो क्रांति भी नहीं कर सकता है। तो बहरहाल आपके लिए पेश है ये कविता। आज हमारा वैसे जन्मदिन भी है, बिहार में हम हमारा बोलते हैं, वैसे आज मेरा बर्थडे है। कविता है, मैं अब विदा लेता हूँ। मैं अब विदा लेता हूँ मेरी दोस्त, मैं अब विदा लेता हूँ। मैंने एक कविता लिखनी चाहिए थी, सारी उम्र जिसे तुम पढ़ती रह सकती। उस कविता में महकते हुए धनिये का जिक्र होना था, ईख की सरसराहट का जिक्र होना था। उस कविता में वृक्षों से चूती ओस और बाल्टी में चोए हुए दूध पर गाती झाग का जिक्र होना था। और जो भी कुछ मैंने तुम्हारे जिस्म में देखा उस सब कुछ का जिक्र होना था। उस कविता में मेरे हाथों की शक्ति को मुस्कुराना था, मेरी जांघों की मछलियों ने तैरना था और मेरी छाती के बालों की नर्म शॉल में से स्निग्धता के लपटें उठनी थी। उस कविता में तेरे लिए, मेरे लिए और जिंदगी के लिए, सभी रिश्तों के लिए बहुत कुछ होना था मेरी दोस्त। लेकिन बहुत ही बेस्वाद है दुनिया के इस उलझे हुए नक्शे से निपटना। और यदि मैं लिख भी लेता शगनों से भरी वो कविता, तो उसे वैसे ही दम तोड़ देना था। तुम्हें और मुझे छाती पर बिलखते हुए छोड़कर मेरी दोस्त, कविता बहुत ही निस्सत्त हो गई है, जबकि हथियारों के नाखून बुरी तरह बढ़ाए हैं। और अब इस तरह की कविता से पहले हथियारों से युद्ध लड़ना जरूरी हो गया है। युद्ध में हर चीज का बहुत आसानी से समझ लिया जाता है। युद्ध में हर चीज को बहुत आसानी से समझ लिया जाता है, अपना या दुश्मन का नाम लिखने की तरह। और इस स्थिति में मेरे चुंबन के लिए बढ़े हुए होठों की गोलाई को धरती के आकार की उपमा देना या तेरी कमर की लहरने की समुद्र के श्वास लेने से तुलना करना बड़ा मजाक सा लगता है। मैंने कुछ नहीं किया तुम्हें आंगन में मेरा बच्चा खिला सकने की तुम्हारी ख्वाहिश को और युद्ध के समूचेपन को एक हथियार की कतार में खड़ा करना मेरे लिए संभव नहीं हुआ। और अब मैं विदा लेता हूं मेरी दोस्त। हम याद रखेंगे कि दिन में लोहार की भट्टी की तरह तपने वाले अपने गांव के टीले रात को फूलों की तरह महक उठते हैं और चांदनी में पगे हुए टोक के ढेरों पर लेटकर स्वर्ग को गाली देना बहुत संगीतमय लगता है। और हाँ, ये हमें याद रखना होगा, क्योंकि जब दिल के जेबों में कुछ नहीं होता, याद करना बहुत ही अच्छा लगता है। मैं इस विदाई के पल शुक्रिया करना चाहता हूं उन सभी हसीन चीज़ों का जो हमारे मिलन पर तंबू की तरह तनती रही, और उन आम जगहों का जो हमारे मिलने से हसीन हो गई। मैं शुक्रिया करना चाहता हूं अपने सिर पर ठहर जाने वाली तेरी तरह हल्की और गीतों भरी हवा का, जो मेरा दिल लगाए रखती थी तेरे इंतजार में। रास्ते पर उगे हुए रेशमी घास का, जो तुम्हारी लरजती चाल के सामने हमेशा बिछ जाता था। टिंडों से उतरी कपास का, जिसने कभी भी कोई उज्र ना किया और हमेशा मुस्कुराकर हमारे लिए सेज बन गई। गन्नों पर तैनात पिद्दियों का, जिन्होंने आने जाने वालों की भनक रखी।
जवान हुए गेहूं की बल्लियों का जो हमें बैठे हुए ना सही, लेटे हुए तो ढकती रही। मैं शुक्रगुजार हूँ सरसों के नन्हे फूलों का, जिन्होंने कई बार मुझे अवसर दिया तेरे केशों से पराग केसर झाड़ने का। मैं आदमी हूं, बहुत कुछ छोटा छोटा जोड़कर बना। उन सभी चीजों का जिन्होंने मुझे बिखर जाने से बचाए रखा, मेरे पास बहुत शुक्राना है। मैं शुक्रिया करना चाहता हूँ। प्यार करना बहुत ही सहज है, जैसे कि जुल्म को झेलते हुए खुद को लड़ाई के लिए तैयार करना, या जैसे गुप्तवास में लगी गोली से किसी गुफा में पड़े रहकर जख्म के भरने के दिन का कोई कल्पना करे। प्यार करना और लड़ सकना, जीने पर ईमान ले आना मेरी दोस्त, यही होता है। धूप की तरह धरती पर खिल जाना और फिर आलिंगन से सिमट जाना, आलिंगन में सिमट जाना। बारूद की तरह भड़क उठना और चारों दिशाओं में गूंज जाना, जीने की यही सलीका होता है। प्यार करना और जीना उन्हें कभी ना आएगा जिन्हें जिंदगी ने बनिए बना दिया है। गौर कीजिएगा, प्यार करना और जीना उन्हें कभी ना आएगा जिन्हें जिंदगी ने बनिए बना रखा है। जिस्म का रिश्ता समझ सकना, खुशी और नफरत से कभी भी लकीर ना खींचना, जिंदगी के फैले हुए आकार पर फिदा होना, सहम को चीर कर मिलना और विदा होना बड़ा शूरवीरता का काम होता है मेरी दोस्त। मैं अब विदा लेता हूं। तुम भूल जाना मैं तुम्हें किस तरह पलकों के भीतर पाल कर जवान किया है, कि मेरी नजरों ने क्या कुछ नहीं किया तेरे नक्शों की धार बांधने से, कि मेरे चुंबनों ने कितना खूबसूरत बना दिया तुम्हारा चेहरा, कि मेरे आलिंगन में तुम्हारा मोम जैसी शरीर कैसे सांचे में ढाला। तुम ये सभी कुछ भूल जाना मेरी दोस्त, सिवाय इसके कि मुझे जीने की बहुत लोचा थी, कि मुझे जीने की बहुत लोचा थी, कि मैं गले तक जिंदगी में डूबना चाहता था। मेरे भी हिस्से का जी लेना मेरी दोस्त, मेरे भी हिस्से का जी लेना। शुक्रिया।